दादी के पास एक बोलने वाला तोता था और दादाजी के पास एक गूंगा उल्लू। तोता हर सुबह गुड मॉर्निंग बोलता और चाय मांगता। उल्लू चुपचाप बैठा रहता, जिससे दादाजी परेशान रहते। दादी तोते के वीडियो बनाकर वायरल करती और पैसे कमाती। एक दिन दादाजी उल्लू को स्मार्टफोन पर रैप सिखाते हैं। उल्लू सीख जाता है और डीजे बनकर रात में गाना गाता है। भीड़ जमा हो जाती है और दादी जल जाती है। वो तोते की आवाज रिकॉर्ड कर मिटा देती है। तोता चुप हो जाता है। अब किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।